तो इसको खोल लेना है। तो आप सभी को देख सकते हो ऐसे जैसे जैसे मैं करके जा रहा हूँ वैसे वैसे आप सभी को करते जाना है। तो आप लोग ऐसे कर सकते हो दोबारा। और ट्रायंगल मोड़ है, पहले बीच में निशान डालने के बाद फिर उसके बाद आप सभी को ऐसे करना है। ये वाला भी गैस ट्रायंगल वाला मोड़ना है हल्का सा ऐसे से। तो बस हो चुका ये अपना सेट। तो इसको पीछे ले जाना है, पीछे से आप सभी को ऐसे मोड़ना है और इसको ऐसे मोड़ना है। बस आप लोग मैं इसको उड़ा कर भी दिखाने वाला हूँ। तो वही देख सकते हैं आप लोग। तो ये अपना हो गया लगभग कंप्लीट। तो बस देख सकते हैं बनकर तैयार हो चुका अपना एरोप्लेन। तो बस कुछ ऐसा है ये, देख सकते हैं आप सभी।